अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एडवांस टेक चैनल और मैं हूं एहसन अली। और आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आया जिसमें दोस्तों हम सीगर की जो हॉर्न है, आज की वीडियो में दोस्तों हम इसकी कंप्लीट वायरिंग करना सीखेंगे। आप इसको किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं, इसकी रिले को किस तरह से इंस्टॉल करना है, उसके कनेक्शन को और उसके टर्मिनल को किस तरह से फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों आज की वीडियो कंप्लीट इसकी वायरिंग डायग्राम के ऊपर है और प्रैक्टिकली हम इसको इंस्टॉल करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यही रिकमेंड करना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब वाले नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए बेल के बटन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। तो चलिए ज़रा वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो लास्ट जो अनबॉक्सिंग की वीडियो थी उसमें मैंने आपको इसकी एक रिले दिखाई थी। आज भी मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी रिले। तो इसकी रिले ये इस तरह की कुछ रिले है जिसके 4 टर्मिनल हैं। इसमें दोस्तों 2 कॉइल के टर्मिनल हैं, 2 जो है स्विचिंग के हैं। जो जैसे 12 वोल्ट कॉइल को मिलेंगे वो आगे से स्विच ऑन ऑफ होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम फाइंड आउट कर लेते हैं कि इसके कॉइल वाले टर्मिनल कौन से हैं। उसके लिए दोस्तों ये मैंने एक मीटर लिया है और उसके बाद तो दोस्तों इसके 4 पॉइंट हैं, ये आप देख सकते हैं। इनमें से 2 कॉइल के हैं और 2 स्विच के हैं और हमने सबसे पहले फाइंड आउट करना है कि स्विच के कौन से हैं। तो ये मैंने मीटर को ओहम पे सिलेक्ट कर लिया है। पहले मैं यहाँ पे लगा के देता हूँ। अभी आप देख सकते हैं कि 00 इस पर आ रही है 115 ओहम। तो इसका मतलब ये है कि ये जो 2 टर्मिनल हैं ये कॉइल के हैं, जबकि अपोजिट साइड पे अगर हम इसको लगाते हैं तो ये ओपन की जो है वो सर्किट बता रहा है, यानी कि ये ओपन है, इसके आगे कोई चीज़ नहीं लगी हुई। जब हम इसको यहाँ पे 12 वोल्ट देंगे तो फिर ये इसको जो है स्विचिंग करवाएगा, ऑन ऑफ करवाएगा। तो ये रिले सिर्फ स्विच करवाएगी, स्विचिंग करवाएगी और इसका कोई पर्पज़ नहीं है। अगर आप इसको लगा लेते हैं तो सेफ्टी है, अगर नहीं लगाएंगे तो कोई ऐसा इशू नहीं है। अगर कार में इंस्टॉल करें तो कार में ऑलरेडी एक फ्यूज़ लगा होता है जो कि आपको आपकी प्रोटेक्शन करता है, आपके सर्किट को प्रोटेक्ट करता है। लेकिन अगर आप ये भी लगाना चाहते हैं लगा लें, कोई ऐसा इशू नहीं है। अगर इसको नहीं भी लगाएंगे तो कोई ऐसा मसला नहीं है। ये वहाँ पे ज़्यादातर यूज़ होती है जहाँ पे फ्यूज़ ना लगा हो। तो वैसे मैंने आपको बता दिया कि ये जो दो पॉइंट ये वाले हैं ये इसके स्विचिंग के हैं, और जबकि ये वाले जो 2 पॉइंट हैं ये ये 2 पॉइंट कॉइल के हैं और ये 2 पॉइंट स्विच के हैं। जैसे ही कॉइल को 12 वोल्ट मिलेंगे ये पॉइंट जो है आपस में क्लोज़ हो जाएंगे और आगे आपका सर्किट स्टार्ट हो जाएगा। तो करना कुछ ये है हमने कि पॉजिटिव नेगेटिव जो है वो पॉजिटिव कार में डायरेक्ट आ रही होती है, तो एक पॉजिटिव इधर लगा देंगे और उसी पॉजिटिव को इस स्विच के साथ लगा देंगे। जबकि नेगेटिव जो है वो यहाँ से और यहाँ से जो है वो स्विच होके आगे पास होगी। तो चलिए ज़रा इसको मैं कार की तरफ ले चलता हूँ। इसके पहले मैं थिम्बल यहीं पे तैयार कर लेता हूँ, सारी वायर यहीं पे लगा लेता हूँ। आगे फर्दर कार में जाके देखेंगे कि हमने कौन सी वायर कहाँ पे लगानी है। तो चलिए ज़रा वीडियो को पॉज कर देता हूँ और थिम्बल और वायर में तैयार कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं मैंने इसको थिम्बल और वायर को अच्छी तरह से इसके अंदर लगा के टेप करके तो फिर इसको लगाया। आपने ये सेफ्टी का ख्याल रखना है कि अच्छी तरह से इसको टेप कर लें ताकि ये एक तो इसमें लूजिंग ना रहे, और दूसरा ये कॉइल वाली जो वायर है वो अगर थोड़ी सी लूज़ रहे ये कोई मसला नहीं, क्योंकि उसके अंदर से एम्पेयर्स जो है ज़्यादा फ्लो नहीं होंगे। जबकि ऑपोजिट साइड में जहाँ पे स्विचिंग होनी चाहिए वहाँ पे लूजिंग का कोई चांस नहीं होना चाहिए। आपकी वायर बिल्कुल अच्छी तरह से लगी होनी चाहिए, वरना स्पार्किंग वजह से आपकी रिले भी जल जाएगी, हॉर्न भी जलने का ख़तरा है, वायर भी जलने का ख़तरा है। तो आपने जो स्विचिंग वाला एरिया है उसको ज़रा टाइट करना है, अच्छी तरह से उसको लगा देना है। ये आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरह से लग गया। थिम्बल के ऊपर टेप करने के बाद में मैंने वायर को भी आपस में ज्वाइन कर दिया ताकि इसके अंदर लूजिंग का कोई इम्कान ना रहे। तो चलिए ज़रा वीडियो को कंटिन्यू करें। एक और मैं आपको चीज़ बता दूं, गोल्डन कलर की जो इसके टर्मिनल थे वो इसके स्विचिंग के थे, जबकि सिल्वर वाले जो हैं ये सिल्वर कलर के हैं, तो ये इसकी कॉइल के हैं। तो आप देख सकते हैं कॉइल के ऊपर ज़्यादा लोड नहीं होता, इसलिए उन्होंने इसको सिल्वर लगा दिया, जबकि दूसरी साइड पर कॉपर की उन्होंने प्योर टर्मिनल यूज़ किए हुए हैं। तो अब मैं दूसरी साइड पे भी इसी तरह केबल लगा के उसको टर्मिनल को थिम्बल को टेप लगा के अच्छी तरह लगा देता हूँ, और बाद में इसको गाड़ी की तरफ जाके इसको मज़ीद जो है इसकी इंस्टॉलेशन करेंगे। देख सकते हैं मैंने चारों के चारों जो थिम्बल हैं टेप के साथ लगा दिए हैं। अब इसके ऊपर ब्लैक टेप कर देता हूँ ताकि ये जो दूसरी टेप है वो बुरी ना लगे रेड कलर की। ब्लैक कलर की टेप अच्छी तरह से कर दी। आपने टेपिंग का ख्याल करना है, जितनी अच्छी टेप करेंगे उतनी आपकी सेफ्टी ज़्यादा होगी। और दूसरी साइड पे ये आप देख सकते हैं 2 वायर्स को मैंने टेप लगा के इकट्ठा कर दिया है, यानी कि ये 2 और ये 2, इनमें से 2 स्विचिंग की हैं और ये इनमें से 2 जो है वो रिले की कॉइल की हैं।
तो अब इसको आगे इसको किस तरह से इंस्टॉल करना है उसका मैं आपको तरीका बताता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं मैंने इसके हॉर्न के साथ भी थिम्बल लगा दिए हैं और इसको अच्छी तरह से कनेक्ट कर दिया है। और एक चीज़ का मैंने आपने भी ख्याल रखना है कि जो थिम्बल है उसके ऊपर रेड और ब्लैक टेप कर देनी है ताकि नेगेटिव और पॉजिटिव का आपको पता रहे। ये देखें ये दोनों ब्लैक हैं और ये दोनों रेड हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव का ख्याल रखना है। और ये मैंने तार को काटा नहीं है, थोड़ा सा इधर से इसकी शील्ड उतारी है, दूसरे दोनों एजेस उसके साथ थिम्बल के साथ लगा दिए हैं। इसी तरह मैंने इस केबल को किया है, काटा नहीं था, सिर्फ थोड़ी सी अंदर से शील्ड उतार के इस वायर को इसके साथ लगा दिया। अब मैं आपको बताता हूँ इसकी वायरिंग किस तरह से मैंने की है, इसकी डिटेल मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों रिले में से टोटल 4 वायर आ रही थी, 2 कॉइल की थी और 2 स्विच की थी। तो एक कॉइल और एक स्विच को आपने आपस में ज्वाइंट कर देना है, कॉमन कर देना है। और उसके बाद ये कॉइल की थी और ये कॉइल की थी, ये 2 कॉइल की हो जाएंगी नेगेटिव पॉजिटिव, और एक कॉमन कर देनी है। और जो चौथी वायर है उसकी जो रिले से आ रही थी स्विच की, वह हमने ये पॉजिटिव हार्न की जो पॉजिटिव है उसको लगा देनी है। और ये वाली जो सिंगल वायर थी कॉइल की, इसको आपने इसके साथ लगा देना है। तो ये टोटल आपकी 2 वायर बन जाएंगी इस तरह से, नेगेटिव पॉजिटिव। ये आपकी बैटरी के साथ अटैच होगी तो इसको आप चला लेंगे। वैसे मैं कोशिश करूँगा इसकी डायग्राम बना के इसके बॉक्स के ऊपर भी बनी है, वो भी उसकी पिक्चर भी मैं इसी वीडियो के साथ अटैच कर दूँगा, आप उसको भी देख के फॉलो कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप मेरी वीडियोज़ को भी देख के फॉलो कर सकते हैं। बहुत ही ईजी सा स्टेप है। 2 वायर कॉइल की हैं, 2 वायर स्विच की हैं, और कॉइल और स्विच की एक वायर आपने कॉमन कर देनी है जैसे ये मैंने की हुई है। बाकी जो 2 तारें बचेंगी वो हार्न की नेगेटिव पॉजिटिव का लग जाएंगी, और एक ये वाली जो वायर है ये इसको लग जाएगी, और ये दोनों बैटरी की बन जाएगी। तो इसको मैं ज़रा आपको इसके बाद कंप्लीट करके बैटरी का साथ लगा के इसकी टेस्टिंग भी करेंगे हम। तो चलिए वीडियो को पॉज कर देता हूँ। और दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, इस रिले का मेन फंक्शन ये है कि अगर आप सिंगल वो कनेक्टर वाले हॉर्न लेते हैं जिसके अंदर ग्राउंड जो है नेगेटिव वो इसकी बॉडी के साथ अटैच होती है, तो अगर आप उसको कार के साथ लगाना चाहते हैं तो आपकी वायरिंग उल्ट हो जाएगी, क्योंकि आपकी कार की वायरिंग इस तरह से होती है कि उसकी नेगेटिव स्विच से आ रही होती है, पॉजिटिव डायरेक्ट आ रही होती है। जबकि नॉर्मली आप अगर किसी बाइक को देखें तो उसमें उल्ट होता है, उसकी ग्राउंड जो है वो बॉडी से ली जाती है और पॉजिटिव और स्विच से होके आ रही होती है। तो इसको उल्ट होने की वजह से आप ये रिले का इस्तेमाल करेंगे। को इस्तेमाल करने के लिए जिसमें एक वो लगी हो, एक थिम्बल लगा हो, उसके लिए आप रिले यूज़ करेंगे तो बहुत ही इजी सा सर्किट बन जाएगा। मैं कोशिश करूँगा कि सिंगल जो टर्मिनल वाला हॉर्न है वो लूँ और उसको कार के साथ अटैच करने का आपको तरीका बताऊँ कि आप उसको किस तरह से कर सकते हैं, क्योंकि कार में नेगेटिव स्विच से आ रही होती है, पॉजिटिव उसको डायरेक्ट मिल रही होती है, तो सर्किट उल्ट हो जाता है। तो चलिए वो खैर बात की बात है, लेकिन मैंने आपको समझाने के लिए ये बता दिया कि इस रिले का मेन फंक्शन क्या है। इस हॉर्न में रिले का कोई ख़ास फंक्शन नहीं है, सिर्फ सेफ्टी है, लेकिन मैंने इसको इंस्टॉल कर दिया ताकि मैं आपको भी समझा सकूँ। वीडियो तो बन नहीं रही है तो मैं आपको बता दूं कि डीसी वायर के आपने ज्वाइंट किस तरह से लगाने हैं। आपने दोनों तरफ से 2 वायर को अगर ज्वाइंट करना है तो दोनों की केबलों को थोड़ा सा खोल लेना है, इन दोनों को आपस में ऐसे लगाना है ताकि ये बिल्कुल इसके अंदर जाएँ, और फिर इसको जब ये ऐसे फूल सा बन जाए इसको ऐसे कर देना है, और उसके बाद आपने इसको थोड़ा सा हाथ से टाइट करना है। थोड़ा सा हाथ से टाइट करने के बाद अच्छी तरह से आपने इसको प्लास से टाइट कर देना है। तो ये आप देख सकते हैं ये 2 वायर मेरे पास कंप्लीट हैं। ये सिर्फ हम जाके कार के साथ लगाएंगे और हमारे हॉर्न चल जाएंगे। अभी हम इसको इधर भी टेस्ट आउट कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं। तो इसको मैं सीधा कर देते हैं। एक बात का आपने ख्याल रखना है कि ये हॉर्न काफ़ी प्रेशर हॉर्न है, आपने इसके आगे कोई चीज़ नहीं रखनी। आगे वाला सरफेस इसका बिल्कुल ओपन होना चाहिए, अदरवाइज़ इसको बैक जो है वो रिफ्लेक्शन मिलेगी तो उसकी वजह से भी ये ख़राब होने का ख़तरा होता है। तो ये 2 वायर है नेगेटिव पॉजिटिव, इसको हम लगा लेते हैं और हमारे हॉर्न चल जाएंगे। तो अब फाइनल इसकी टेस्टिंग की बारी है। ये आप देख सकते हैं ये 2 थिम्बल हैं, एक वायर मैंने पहले ही लगा दिया है, दूसरी जैसे ही मैं इसके साथ लगाऊंगा हॉर्न चलेंगे, हॉर्न चले हैं। लेकिन ये मैंने एम्पेयर मीटर भी साथ लगा दिया है, तो ये दोनों के एम्पेयर बताएगा, दोनों कितने एम्पेयर लेते हैं। तो चलिए ज़रा मैं इसको साथ अटैच करने लगाऊँ। तो ये टोटल 7 एम्पेयर ले रहे हैं। इसका साउंड इतना तेज़ है कि मेरे कानों में से जो है वो इरिटेशन हो रही है, मेरे कानों में काफ़ी ज़्यादा जो है वो प्रॉब्लम हो रही है।
दोनों मिल के 6.5 एम्पेयर ले रहे थे, जैसा कि आपने वीडियो में देखा था। मेरे ख्याल से इन दोनों को सेपरेट टेस्टिंग करने की ज़रूरत नहीं है, दोनों की कंबाइन टेस्टिंग हो गई है। लेकिन इसकी इतनी ज़्यादा शोर था कि मेरे में हिम्मत नहीं है कि मैं दोनों को अलग-अलग टेस्ट कर सकूं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं हॉर्न मैंने इंस्टॉल कर दिए हैं। ये लाइट वाला ऊपर की तरफ है और जो हैवी वाला था वो नीचे आपको नज़र आ रहा होगा, नीचे लगा हुआ है। और इसको मैंने लगा लिया। ये वो रिले है जो मैंने इसके साथ इंस्टॉल की थी। तो ये कंप्लीट मैंने सेटअप कर लिया। आपने बस इस चीज़ का ख्याल करना है कि ये बेल्ट के साथ कोई भी वायर ना लगे, नीचे जो इंजन की बेल्ट है उससे थोड़ा सा। तो दोस्तों ये तो थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आज की आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद है तो मेरी वीडियो को लाइक करें। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसको डिसलाइक भी कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो वो भी आप कमेंट्स बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं। और दोस्तों मेरी वीडियोज़ को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए बेल के बटन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियोज़ तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।